अगर ये दोनों को एक साथ मिला दिया जाए तो कैसे दिखेगा? चलो आओ देखते हैं। आगे देखने से पहले बेटा आप अपने परिवार में अपने माता पिता और भाई बहन सबको खुशी से रहते हुए देखना चाहते हो तो आप मेरे वीडियो को आपने 5 मित्र के पास भेजे और वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब कर देना और वीडियो छोड़ के जाने से पहले जय राधा लिख के जाना, तभी आपकी मनोकामना पूरी होगी। तो चलो देखते हैं।